Good evening, guys. Good evening, Rishabh. Good evening, Chirag. Welcome, guys. I hope you can hear me loud and clear. Good evening, Mohita. How's everyone? Good evening, Vidyarthi Mahodaya. Okay. So bas 1.5 minute ka wait karte hain guys, let your friends come and then we will start. Now guys, I have a news to share with you. After the class, do remind me that I have to share something important with you guys. So let me just discuss today's lecture and then we will have a quick word on some important news for you guys. Is it clear, guys? Good evening, Keshav. Okay guys, so I guess we should start with the intro first. So guys, welcome to Unacademy, India's largest online learning platform. This is the one-stop solution for all your exams. So guys, welcome to the series Defense Quest. What we do here is we are practicing question and answers. Question and answers, how? Because I have started a series, Geography through NCRTs. I have started a series Geography through NCRTs. यहाँ पर मैं क्या करूँगा आपको सारी NCRT पढ़ा रहा हूँ मैं at 11 AM every day. आप 11 बजे मेरे साथ जुड़ेंगे हर रोज. Is it clear, guys? So let's crack defense exam. Let's crack defense exam में आप मेरे साथ जुड़ेंगे. ठीक है? 11 बजे जहां पर मैं आपको एनसीईआरटी का एक चैप्टर कराता हूं. आज हमने चैप्टर 8 करा क्लास 7th एनसीईआरटी का. ठीक है, हमने क्लास 7th एनसीईआरटी का चैप्टर 8 कवर करा है. ठीक है गाइस, सो व्हाट वी आर प्लानिंग कि आफ्टर कंप्लीटिंग दिस चैप्टर मैं 5 बजे क्या करता हूं डिफेंस क्वेस्ट चैनल पर, जिस चैनल पर अभी आप मुझे देख रहे हैं डिफेंस क्वेस्ट चैनल पर, उसके क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करता हूं. साथ में देयर आर सम एफकैट स्पेशल सीरीज, जो एफकैट में बहुत स्टैटिक पोर्शन आता है उसको मैं डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ. अरे क्या बात है यश, नेता बना दिया है भाई. सो इज इट क्लियर गाइस? सो 11 बजे और 5 बजे आप मेरे को YouTube पर लाइव मिल सकते हैं. ठीक है, watch me live on YouTube. So guys, this is me, my name is Anshum Verma. Welcome to this series Geography through questions, jahan par hum subah jo maine chapter karaya tha chapter 8 class 7 ka, uske kuch question answer discuss karne aa gaye hain. So this is my introduction guys. I come from a defense background. These are my educational qualification, plus I have qualified UGC NET JRF exam. That means I am eligible to teach anywhere in any university in our country as an assistant professor.
I have a teaching experience of 10 years. I have qualified various defense exams as well. I have a good experience of defense exams, including 7 SSBs. And I got recommended in 2, but unfortunately merit out. So guys, what you can do is, you can do follow these channels where you will get short and crisp videos on all the topics, for example, current affairs, English, reasoning, SSC, defense exam, maths, etc. Now guys, let me just quickly discuss what are the advantages of Unacademy. You will get daily live classes here. For example, you can join me at 6:30. I am teaching a monthly current affair course where I am covering this month January's current affair, where I am doing January's current affair with you guys in detail. This course will help you for written as well as for SSB. Then you will have live quizzes, live tests. For example, this session we will be having a live question answer round, and not just the MCQs, where you will be giving me detailed answers for whatever we have discussed till now. You have unlimited access to all the classes on app. Once you take a subscription, you have unlimited access to these courses. Also, you will get structured courses. ठीक है, आपको क्या मिलेगा? Structured courses मिलेंगे, जहाँ पर आप कैसे काम करेंगे, हर स्टेप बाय स्टेप आपको हेल्प मिलेगी. रिटर्न के लिए अलग हेल्प, एसएसबी के लिए अलग हेल्प, एसएसबी में भी डिटेल्ड हेल्प मिलेगी आपको, रिटर्न में भी डिटेल्ड हेल्प मिलेगी सब्जेक्ट वाइज. सो एक तरह से वी गिव यू अ वेरी स्ट्रक्चर्ड कोर्स. ठीक है, कुछ भी हैपजर्ड यहाँ पर नहीं होता है. इज इट क्लियर? गुड इवनिंग आकाश. सो गाइस, व्हाट यू कैन डू इज जस्ट डाउनलोड द अनअकैडमी ऐप एंड फॉलो मी. Follow Anshum Verma there. You will get notification of all my video. Plus you can see कि मैं अभी कौन कौन से course चला रहा हूँ. अभी सारी आपको detail चीजें आपको वहाँ पर मिल जाएंगी. Is it clear guys? So what you can also do is do follow this Telegram channel Defense Exam Quest, जहाँ पर आपको सारे detail notifications मिल जाएंगे मेरी videos के. Now guys, coming to the subscription part. Unacademy provides you a very affordable subscription. Affordable because it is India's number one brand. That is why it brings you a very affordable package. ठीक है, बहुत ही affordable आपको course structure यहाँ पर मिलता है. You can join us for 12 months क्योंकि सारे defense exam कम से कम साल में दो बार होते हैं. So और ये बहुत सारे exam दो बार होते हैं, तो आपको multiply कर लो. There are different levels of defense exam that you will give in a year. आपके पास आई नेट हो गया जो यहाँ मेंशन नहीं है, एफ कैट तो यहाँ मेंशन है, आप वो दो बार होता है. आपका सबसे बड़ा एग्जाम सीडीएस हो गया, एनडीए हो गया, टेरिटोरियल आर्मी का नोटिफिकेशन बहुत जल्द आने वाला है गाइस, तो फटाफट टीए के बंदे भी आ सकते हैं हमारे साथ. एसीसी जो फौजी भाई है वो भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं. एसीसी आर्मी कॉलेज जो है उसके भी बंदे आ सकते हैं जो ऑलरेडी सर्विंग है हमारी फोर्सेज में. ठीक है, आप उन तक भी ये मैसेज स्प्रेड कर दीजिए कि अनअकैडमी में आपको उन सब की चीज़ों की भी हेल्प मिलने वाली है. इज इट क्लियर? सो CAPF जो पैरामिलिट्री के लिए हमारा डिफेंस फोर्सेस का एग्जाम है, उसमें भी आपको हेल्प मिलेगी. ये एक बार होता है बस. सो ये सब के लिए बस आपको वन टाइम पेमेंट करना है, एंड दैट इज जस्ट 12 months. सिर्फ 12 महीने का पैकेज खरीद लीजिए. इट विल कॉस्ट यू 8800 रुपीज, बट अगर आप मेरा कोड लगा देंगे तो उसमें आपको सीधा 10% का ऑफ मिलता है, 7920 रुपीज. इज इट क्लियर? गुड इवनिंग ममता. आपको सिर्फ इतना पे करना है. ठीक है, सो आई रिक्वेस्ट ऑल माई स्टूडेंट्स टू फटाफट गो एंड बाय द सब्सक्रिप्शन. ऑल्सो दिस 24-month पैक विल बी मच मोर, यू नो, मच मोर चीपर एंड इकोनॉमिकल. द कॉस्ट ऑफ दिस इज 12,800 रुपीज. Now, if you apply my code, 11,520 rupees. So, just type the referral code Anshum. With this, you will get all the courses. आपको science मिलेगा, physics, chemistry, bio. मेरे आपको सारे courses मिलेंगे, maths मिलेगा, reasoning मिलेगा. ठीक है, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा at just this price. So, these are the courses which I offer on Unacademy. ये सब हम यहाँ पर करने वाले हैं. ठीक है.
ठीक है, ये सब हम यहाँ पर करेंगे इन डिटेल। ठीक है, ये कोर्स ऑलरेडी शुरू हो चुका है, जनवरी से शुरू करा है ताकि आपको कुछ भी मिस ना हो। ये आपको रिटर्न में भी हेल्प करेगा और एसएसबी में भी हेल्प करने वाला है। पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, स्टैटिक जीके, ये सब हम पढ़ने वाले हैं। वेलकम रौनक। प्रोसीजर एट एसएसबी, ओएलक्यू, स्क्रीनिंग, साइकोलॉजिकल टेस्ट, इंटरव्यू टेक्निक, ये सब हम पढ़ेंगे यहाँ पर। इज इट क्लियर? सो गाइस, शुरू करते हैं अच्छी कार्यवाही। ज्योग्राफी थ्रू क्वेश्चंस, आपका स्वागत है इस सीरीज में, जहाँ ज्योग्राफी को मैं बहुत इजी कर देता हूँ क्वेश्चन आंसर सेशंस में। यहाँ पर मैं काफी क्वेश्चन आंसर्स आपके लिए लेके आता हूँ, जिससे आपका चैप्टर का कंसोलिडेशन हो जाता है। जो चैप्टर हमने आज सुबह कवर करा, क्लास 7 चल रही है, चैप्टर 8 हमने आज सुबह कवर करा है। ठीक है, सो चैप्टर 8 में मैं फटाफट आपको रिवाइज करा देता हूँ। हमने क्या करा, हमने ये देखा कि हाउ पीपल लिव इन, व्हाट इज द क्लाइमेटिक स्ट्रक्चर ऑफ, और हाउ इनडायरेक्टली व्हाट इज द लाइफ ऑफ द पीपल ऑफ ट्रॉपिकल रीजन। हमने पहले ट्रॉपिकल रीजन और सब ट्रॉपिकल रीजन देखा, फिर हमने अमेज़ॉन के बारे में पढ़ा, अमेज़ॉन के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा, उसकी वेजिटेशन के बारे में पढ़ा, ठीक है, उसकी वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ा, उनके लोगों के बारे में, पीपल ऑफ अमेज़ॉन के बारे में पढ़ा, उनका वे ऑफ लाइफ पढ़ा। देन हमने एक और सब ट्रॉपिकल रीजन को देखा, वो है गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन को। यहाँ पर ये हमारे साथ एसोसिएटेड है बिकॉज नॉर्थ इंडिया का पार्ट है। नॉर्थ इंडिया में हाउ पीपल लिव इन, हाउ पीपल स्पेंड देयर लाइफ, व्हाट आर द वाइल्ड लाइफ हेयर एज वेल, तो ये सब हमने आज इस चैप्टर में पढ़ा है। ठीक है, सो गाइस फटाफट जितने भी लोग अभी जुड़े हैं फटाफट लाइक कर दो उस वीडियो को, ताकि मैं शुरू कर सकूं। जय महाकाल, लाइक ठोको, आगे बढ़ते हैं। तो गाइस, आ गया है पहला क्वेश्चन जो सुबह हमने डिस्कस करा। जिसने नहीं देखी है वीडियो, वो इस क्वेश्चन आंसर्स के थ्रू समझने की कोशिश करो, और क्वेश्चन आंसर सेशन के बाद आप जाकर चैप्टर 8 की वीडियो देख लो। बाकी सब मुझे आंसर दो, नेम द कॉन्टिनेंट इन विच अमेज़ॉन बेस इज लोकेटेड। मतलब बहुत ही इजी क्वेश्चन, ये चैप्टर बहुत ज़्यादा कंसेप्चुअल नहीं है गाइस, कुछ भी समझने लायक नहीं है, जो भी कंसेप्ट्स थे समझा चुका हूँ। करेक्ट, इससे इजी क्वेश्चन हो नहीं सकता। साउथ अमेरिका, व्हाट आर द क्रॉप्स ग्रोन बाय पीपल इन अमेज़न बेसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, गाइस सबसे पहले आप भूल रहे हो, लास्ट क्लास में कराया था, ठीक है, द शुगर बोल ऑफ वर्ल्ड। सो गाइस, शुगर बहुत उगता है यहाँ, तो स्वीट पोटैटो वगैरह, बीट रूट से ये शुगर बनाते हैं, शुगर केन से ये शुगर बनाते हैं, तो यहाँ पर आप ये सब भी ऐड कर सकते हो, शुगर केन, बीट रूट, ठीक है, कॉफी, मेज, परफेक्ट, कॉफी, मेज, टापिको, पाइनएप्पल, करेक्ट, दीज आर द क्रॉप्स जो यहां उगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द बर्ड्स दैट यू कैन फाइंड इन द रेन फॉरेस्ट। कौन कौन से बर्ड्स आपने देखे रेन फॉरेस्ट में।
करेक्ट, हमिंग बर्ड्स। हमिंग बर्ड्स गाइस किसी चीज के लिए जानी जाती है। व्हाई हमिंग बर्ड और फॉर व्हाट हमिंग बर्ड्स आर नोन फॉर? Yes, Rish, very good. They can fly backward. But why? Because it is the smallest bird. ये दुनिया की सबसे छोटी बर्ड है और इसका जो विंग का फ्लैपिंग है, it is the fastest. Is it clear? इसका जो विंग का फ्लैपिंग है, it is the fastest. Now guys, this type of parrot, have you seen those parrots with long beaks? This is चूकन, ठीक है, पैरट्स विद लॉन्ग बीक्स, आपने देखा होगा बहुत बड़ी बड़ी बीक्स होती है उनकी, पैरट जैसे ही दिखते हैं वो, बट उनको अलग नाम दिया जाता है। दे हम, हमिंग बर्ड हम, यस वेरी गुड, दे आर कॉल्ड एज हमिंग बर्ड बिकॉज दे आर सो फास्ट वाइल फ्लैपिंग देयर विंग्स दैट देयर इज अ हम साउंड क्रिएटेड, दैट इज वाई द नेम, इसका नाम क्या पड़ा, हमिंग बर्ड पड़ गया, ठीक है। सो ये एक एडिशनल फैक्ट था गाइस। आज भी वैसे मैं एफकैट में भी आज यही शुरू कर रहा हूँ, ज्योग्राफिकल नेम्स खत्म हो गए तो मैं यही सब आपको पढ़ाऊंगा, लार्जेस्ट, स्मॉलेस्ट, लॉन्गेस्ट, ये इस तरह की जो चीजें आते हैं ना, लार्जेस्ट ये, लार्जेस्ट वो, एफकैट में आज से हम ये शुरू करने वाले हैं। सो वेट फॉर दैट, अभी ये खत्म कर लेते हैं, बहुत सिंपल है। थ्री सिटीज लोकेटेड ऑन रिवर गंगा, वेरी इजी क्वेश्चन गाइज, मतलब ये तो फटाफट आंसर कर दो ताकि हम अपनी सीरीज में चले। और मेरी ड्राइंग अगर आपको एम एफ हुसैन वाली पसंद आई, सो गाइस फटाफट लाइक कर दो, जितने भी लोग बाद में जुड़े हैं। करेक्ट, सो नो केशव, नॉट कोलकाता, व्हाई नॉट कोलकाता? Can anyone explain me why Kolkata? Is Kolkata located on river Ganga? Bhopal, Akash? भाई गंगा नीचे खिसका दी आकाश, भोपाल नहीं है, एमपी में गंगा कब से आ गई? एमपी में गंगा कब से आ गई? करेक्ट केशव, सो गाइस गंगा जब तक कोलकाता पहुंचती है, इट बाइफरकेट्स, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटरी निकलती है उसकी एक, जिसमें से एक डिस्ट्रीब्यूटरी के बैंक पर बसा है आपका कोलकाता शहर। कोलकाता इज लोकेटेड ऑन द बैंक्स ऑफ रिवर हुगली, सो टेक्निकली गंगा बट हुगली रिवर, इज इट क्लियर? वाराणसी, यस, सो यस वी हैव मोर देन थ्री नाउ, वाराणसी, ओके लेट्स, एक मिनट, लखनऊ कैसे हो गया गाइस? लखनऊ नहीं होगा, जिसने भी लखनऊ लिखा था, केशव नहीं लिखा था, लखनऊ नहीं है, मोहिता, गोमती नदी है लखनऊ के पास, गोमती, अ ट्रिब्यूटरी ऑफ रिवर गंगा, इज इट क्लियर? ओके आगे बढ़ते हैं, वेरी इजी क्वेश्चन, वन हॉर्न राइनोसोरस फाउंड, कहां मिलता भाई वन हॉर्न राइनोसोरस?
स्पेलिंग गलत हो गई कीर्ति, बट कोई बात नहीं, आई अंडरस्टूड, यू नो द आंसर। ब्रह्मपुत्र बेसिन बहुत बड़ा है केशव, वन हॉर्न राइनो पूरे ब्रह्मपुत्र बेसिन में नहीं मिलते हैं, ठीक है। काजीरंगा नेशनल पार्क, ठीक है, काजीरंगा नेशनल पार्क असम का एक बहुत फेमस नेशनल पार्क है गाइस। यहाँ पर आपको बंगाल टाइगर, डियर, बहुत सारे जानवर मिलते हैं। बंगाल टाइगर और राइनोसोरस बहुत कॉमन है यहाँ पर, ठीक है, असम में। ओके, ये अभी हमने करा था, अगेन अ इजी क्वेश्चन। करेक्ट, टूकान्स आर अ टाइप ऑफ अ बर्ड। नेक्स्ट सेकंड, दिस इज अ स्टेपल फूड ऑफ विच पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। क्वाइट इजी आई गेस, इंडिया में ऐसा कुछ नहीं खाते हम, तो आपका ये एलिमिनेट हो गया। अफ्रीका हमने पढ़ा ही नहीं था, एलिमिनेट हो गया, एज सिंपल एज दैट। कोलकाता इज लोकेटेड ऑन विच रिवर? अभी बताया भी था मैंने आपको। अच्छा, ये रिवर कहाँ है कोई बता सकता है मुझे? वेयर इज, वेलकम शुभम, वेयर इज ओरांग रिवर इज लोकेटेड? यस यस ऋषभ, इट इज इन अफ्रीका, टू बी प्रिसाइज, यस, क्लोज टू साउथ अफ्रीका। ये साउथ अफ्रीका में भी आती है, सो इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रिवर ऑफ अफ्रीका गाइस, ऑरेंज रिवर। नाउ गाइस, ये तो आप पिछली लास्ट क्लास से भी आंसर कर सकते हो। देवदार एंड फर्स आर द टाइप ऑफ विच टाइप ऑफ फॉरेस्ट? आकाश, जब गंगा डिस्ट्रीब्यूटरी बनती है तो एक नदी हुगली है और दूसरी नदी को भागीरथी बोल देते हैं, ठीक है। अच्छा, भागीरथी, एक और चीज बताऊं,
गंगा गाइस, गंगा का ओरिजिन कोई बता सकता है? वेयर गंगा ओरिजिनेट्स? कैन एनीवन टेल मी वेयर गंगा ओरिजिनेट्स? नो शुभम, मानसरोवर कहाँ से आ गया? गंगा की बात कर रहा हूं मैं। वाओ ऋषभ, थैंक यू। उत्तराखंड आपने बोला, इंडिया बोल देते और अच्छा आंसर हो जाता, इंडिया। ठीक है, सो गाइस इट ओरिजिनेट्स इन गंगोत्री ग्लेशियर। ठीक है, जो हमारे पुराण वगैरह कहते हैं और जो सोर्स है वो गंगोत्री है। नाउ गाइस, गंगोत्री से भी आगे है गौमुख, जहां से असली में ये गंगा निकलती है। नाउ उसके पहाड़ों के अंदर से कहाँ से गंगा इज कमिंग, वी डोंट नो। टिल डेट वी डोंट नो व्हाट इज द एग्जैक्ट ओरिजिन पॉइंट। नाउ दिस इज द पॉइंट वेयर फ्रॉम गंगा इज कमिंग। नाउ अनदर इंपॉर्टेंट फैक्ट इज, जो गंगोत्री या जिस जगह से मैं बात कर रहा हूँ गौमुख, जिस जगह से ये निकलता है वहां से उस नदी को गंगा नहीं कहते, उसको भागीरथी कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? भागीरथी। नाउ व्हेन भागीरथी मीट्स अलकनंदा, भागीरथी मीट्स अलकनंदा विच इज अ ट्रिब्यूटरी ऑफ भागीरथी, इसके बाद जब ये दोनों नदियां मिलती है एट देवप्रयाग, एट देवप्रयाग, इसको कहते हैं, यहां से इसको कहलाया जाता है गंगा। वरना इससे पहले ये क्या थी? ये भागीरथी और अलकनंदा दो अलग अलग नदियां थी। अच्छा, कोई बात नहीं ऋषभ, इट्स ओके, आई वॉज जस्ट प्लेइंग अराउंड, यू नो दैट। सो इज इट क्लियर गाइज? गेम समझ आया ये पूरा सबको? ठीक है, अच्छा कॉनिफेरस का दूसरा और कोई एग्जाम्पल दो, देवदार फर हो गया, एनी अदर एग्जाम्पल दैट यू कैन गिव? लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था, गिव एग्जाम्पल्स ऑफ डेसिडुअस एज वेल। What else other than pine? Other examples of coniferous. Last class में पढ़ाया था natural vegetation. Very good. देवदार के दो, देवदार देवदार के एग्जाम्पल्स गाइस। एग्जाम्पल ऑफ देवदार, वेरी गुड केशव। क्या हुआ? नॉट मेनी पीपल आर रिप्लाइंग टूडे, वॉट हैपन गाइस? नींद में हो? यू हैव डन टू मच ऑफ लंच टूडे? सारे फौजी ढेर लग रहे हैं मेरे को आज, सुस्त।
ठीक है, सम टाइप ऑफ ओक यहां पर भी आ जाएगा, शीशम, ठीक है, सैंडलवुड, इज इट क्लियर? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। वेरी गुड ममता, मोहिता, ओके, नो गाइस, कैन यू टेल मी वेयर इन इंडिया चीता आर फाउंड, वेयर इन इंडिया चीता आर फाउंड, चीता कहाँ मिलता है, वेयर इन इंडिया चीता आर फाउंड, चीता किस रीजन में देखा है आपने अक्सर? एमपी, गुजरात, ओके, व्हाट एल्स, व्हाट आर दी अदर आंसर्स? देखा ही नहीं, ग्रासलैंड किधर है इंडिया में? परफेक्ट, लगता है सारे गूगल करने चले गए। गाइस, चीता इज नॉट फाउंड इन इंडिया, चीता इज नॉट फाउंड इन इंडिया, चीता इंडिया से एक्सटिंक्ट हो चुका है ऑलमोस्ट 1950 से। ठीक है, नो मोहिता। सो अब यही तो फैक्ट है, आज जो मैं क्लास पढ़ाने वाला हूँ एनवायरनमेंट की, करंट अफेयर की जो क्लास होगी वो एनवायरनमेंट की क्लास होगी, ठीक है, उसमें ये इंपॉर्टेंस ऑफ चीता बताऊंगा, क्योंकि जनवरी में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने, अ लिटिल करंट अफेयर फॉर ऑल ऑफ यू, इंडिया इज प्लानिंग टू री इंट्रोड्यूस चीता, री इंट्रोड्यूस चीता इन इंडिया, ठीक है, इन एमपी, एमपी में एक पर्टिकुलर जगह पर हम चीता को री इंट्रोड्यूस करना चाह रहे हैं, क्योंकि अभी मैं जनवरी का करंट अफेयर पढ़ाऊंगा तो सुप्रीम कोर्ट ने जनवरी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को परमिशन दे दी है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को, एनसीटीए को परमिशन मिल गई है टू री इंट्रोड्यूस चीता इन एमपी फ्रॉम नाम्बिया, नाम्बिया रीजन से इंट्रोड्यूस करा जा रहा है चीता इंडिया में, ठीक है, नाम्बिया इन अफ्रीका, इज इट क्लियर? सो ये मैं आज करंट अफेयर में पढ़ाने वाला हूँ गाइस, क्योंकि आज एनवायरनमेंट की क्लास है। सो आई वुड सजेस्ट कि इस तरह का अमेजिंग करंट अफेयर आपको मेरे साथ ज्वाइन करना है गाइस। आई हैव अ वेरी यूनिक स्टाइल ऑफ टीचिंग करंट अफेयर्स, दोज हु आर टीचिंग यू कैन डू आस्क देम। सो करंट अफेयर विद जीएस को लिंक करते हुए मैं पढ़ाऊंगा, क्योंकि चीता एक कीस्टोन स्पीशीज है। अब कीस्टोन स्पीशीज क्या होता है ये जानना है तो आप आ जाइए मेरे करंट अफेयर वाले सेशन में, आप मेरा सब्सक्रिप्शन जल्दी से ले लीजिए, आप मेरा कोड लगाइए और आ जाइए वहां पर, ठीक है, पूरा जैन मंथ का मैं करंट अफेयर पढ़ा रहा हूँ, आज सिक्स क्लास है उसकी, इज इट क्लियर? सो दिस इज द गेम, इसलिए मैंने ये सवाल पूछा था कि ताकि थोड़ा सा फंसाया जा सके आपको। फटाफट मैच द फॉलोइंग, मैच द फॉलोइंग कर लीजिए। अच्छा, शाबाश यश, जूम में, जूम में भी नहीं है शायद चीता हमारे पास,
एक आध हो सकता है किसी ना किसी जू में, मेरे हिसाब से दिल्ली के जू में तो नहीं है। थैंक यू सो मच केशव। ओके शुभम, कभी आएंगे जूनागढ़ तब आपके साथ जू में चलेंगे। क्या बात है, सिंगापुर से जानवर आ रहे हैं हमारे देश में। चलो मैच द फॉलोइंग के आंसर दो गाइस, कम ऑन। फर्स्ट कॉटन टेक्सटाइल, कॉटन टेक्सटाइल कहां पर है? ये क्या है, व्हाट इज मलोका गाइस, व्हाट इज मलोका? सुबह मैंने बोला भी था इट इज अ इंपॉर्टेंट फैक्ट, मार्क कर लो। वेरी गुड आकाश, नोट्स बनाए जा रहे हैं, दैट मीन्स बहुत अच्छे, ऐसे ही मेहनत करते रहो। यस दीज आर द हाउसेस, हाउसेस बिल्ड इन साउथ अमेरिका और नियर अमेजॉन रीजन, अमेजॉन में बनने वाले हाउसेस को मलोका कहते हैं। ठीक है, ऐसे सेटलमेंट वाले क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं। ठीक है, यस ममता, ओके, गिव रीजंस, रेन फॉरेस्ट आर डिप्लीटिंग, रीजंस फॉर दैट। करेक्ट, द प्राइम रीजन इज डिफॉरेस्टेशन। ड्यू टू इंक्रीज इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज। नाउ पैडी इज ग्रोन इन गंगा ब्रह्मपुत्र रीजन, धान की फसल गंगा एंड ब्रह्मपुत्र रीजन में क्यों उगती है, वाय? व्हाट इज द प्राइम फैक्टर?
ओके, वेरी गुड ममता। ममता, आर यू माई ओल्ड स्टूडेंट और यू हैव ज्वाइंड मी थ्रू यूट्यूब? ओके ओके ममता, ओके गाइस, नाउ वी आर स्टार्टिंग द एफकैट स्पेशल। इज इट क्लियर? आज से मैं क्या कराऊंगा आपको, हमने वो सब कर लिया, ठीक है? क्या कर लिया हमने? योर दिस थिंग, geographical surnames, geographical surnames we have done. Now today what we are starting is the series called as the largest of anything, smallest of anything, smallest ho gaya, biggest ho gaya, is tarah ke jo hote hai na, first in the world, such type of factual things that comes in the exam, we gonna do that. हम उसको पढ़ेंगे, ठीक है? हम उसको पढ़ने वाले हैं। सो बताना शुरू कीजिए। सबसे पहला, द बिजिएस्ट एयरपोर्ट इन द वर्ल्ड। No, Yash. The answer is Hartsfield Jackson, Atlanta, USA. This is the picture of Hartsfield Jackson Airport. Now, this one is the busiest airport in the world. Is it clear, guys? This one is busiest airport इन द वर्ल्ड। अच्छा, इंडिया का कोई बताएगा, इंडिया का बिजिएस्ट एयरपोर्ट कौन सा है? यस ऋषभ, टेल अस इंडियाज बिजिएस्ट एयरपोर्ट। It is Indira Gandhi, guys. Indira Gandhi International Airport, Delhi's. New Delhi's airport is the busiest airport. ठीक है? I don't think so, Shubham. What I have read, what last was, it is New Delhi. Indira Gandhi International Airport. Indira Gandhi International Airport is the busiest airport. IGI it is. ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, लार्जेस्ट आर्किपेलागो। नाउ मेनी ऑफ यू डोंट इवन नो व्हाट इज आर्किपेलागो। ये पता है, लार्जेस्ट आर्किपेलागो किसे बोलते हैं?
आर्किपेलागो गाइस इज अ वोल्केनिक आइलैंड, ठीक है, वोल्केनो से जो आइलैंड बनते हैं, फॉर्मेशन ऑफ आइलैंड ड्यू टू वोल्केनो, सो द आंसर टू दिस इज गाइस इंडोनेशिया. इंडोनेशिया इज वर्ल्ड्स लार्जेस्ट आर्किपेलागो. दिस कंप्लीट पोर्शन, ये जितना भी रीजन आप देख रहे हो, इट इज फॉर्म्ड ड्यू टू वॉल्केनिक एक्टिविटी, फॉर्म्ड ड्यू टू वॉल्केनिक एक्टिविटी. नाउ हाउ, हाउ तो ये बाद में बताऊंगा, ये ज्योग्राफी कोर्स में बताऊंगा मैं आपको, ठीक है. This I will teach you in geography course of my on an academy. Is it clear? Abhishek late ho gaya aaj. It's okay. Just watch all the things that we have discussed. Yes. One new current affair, guys. Recently, Indonesia has changed its capital, Jakarta, to where? Indonesia has changed its capital to Jakarta to some new place. Can anyone tell me what is that new place? Reason for this lies in environment, because Jakarta is submerging under the sea water, sea level rise, ये सब होना शुरू हो गया है, submerging under water. No, Borneo island पे, name of the place. ढंग से गूगल करो, व्हाट इज द एग्जैक्ट नेम ऑफ द प्लेस. कैलीमैटन, कैलीमैटन इज द न्यू कैपिटल इन बोर्नियो आइलैंड. बोर्नियो तो आइलैंड है, दिस पोर्शन इज बोर्नियो, यहां पर कहीं है कैलीमैटन, ठीक है. सो ये भी एनवायरमेंट का एक क्वेश्चन बना, एनवायरमेंट का करंट अफेयर आज ही पढ़ाने वाला हूं मैं. तो जिसको अगर लाइव पढ़ना हो, डू कम एंड टेक द सब्सक्रिप्शन यूजिंग माय कोड, दैट इज अंशुम. इज इट क्लियर? ओके, नेक्स्ट. लॉन्गेस्ट ब्रिज, वेयर इज वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट ब्रिज? अच्छा, वर्ल्ड का भी बताओ और इंडिया का भी बताओ. It is road bridge basically. It is in Thailand, guys. Largest road bridge is Banga Expressway, Thailand. Now this is world's longest bridge. And India's longest bridge, if I say India's longest bridge,
इज कॉल्ड एज धोला सादिया ब्रिज। ये धोला सादिया ब्रिज है और ये इसको दूसरा नाम है इसका भूपेन हजारिका, भूपेन हजारिका ब्रिज। इट कनेक्ट्स असम विद अरुणाचल प्रदेश। अ वेरी इंपॉर्टेंट ब्रिज गाइस। नो नो शुभम, बोगी बील इज इंडियाज लॉन्गेस्ट, इट इज इंडियाज लॉन्गेस्ट रोड रेल ब्रिज, रोड रेल ब्रिज। नाउ व्हाट इज अ रोड रेल ब्रिज? ऑन जस्ट वन सिंगल ब्रिज ट्रेन इज ऑल्सो मूविंग, कार इज ऑल्सो मूविंग। इज इट क्लियर एवरीवन? सो दिस इज बोगी बील। नेक्स्ट, tallest building in the world. This I guess most of you must be knowing this. World ki tallest building. करेक्ट, लार्जेस्ट इरिगेशनल कैनाल, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट इरिगेशनल कैनाल। क्या हुआ? ऑटो करेक्ट किस लिए लिख रहे हो? सो गाइस, नर्मदा मेन कैनाल इन गुजरात, दिस इज द लार्जेस्ट कैनाल इरिगेशन कीर्ति, लार्जेस्ट इरिगेशनल कैनाल। नो, दिस नर्मदा कैनाल हैज टेकन ओवर इंदिरा गांधी कैनाल गाइस। Is it clear? Next, now this longest canal
यस, नॉट एवरीथिंग कैन बी ट्रस्टेड ऑन गूगल गाइस, करेक्ट। स्वेज कैनाल, नाउ गाइस इफ यू रिमेंबर आई हैव टॉक्ड अबाउट दिस अर्लियर, दिस इज योर रेड सी। नाउ इफ यू वॉन्ट टू नो वेयर इट इज एग्जैक्टली, देखो मेडिटेरेनियन सी, याद है मैंने बताया था आपको इसके बारे में। सो लेट मी जस्ट ड्रॉ इट फॉर यू। दिस इज योर अफ्रीका। नाउ दिस पोर्शन इज कनेक्टेड, दिस इज योर रेड सी, दिस इज योर रेड सी। सो ये इसके नीचे वाला पोर्शन है, ठीक है, ये रेड सी है, ये यहाँ वाला पोर्शन दिखा रखा है। सो यहाँ से आपका मेडिटेरेनियन सी शुरू हो जाता है। सो ये वाला जो पोर्शन है, यहाँ पर एक कनेक्टिविटी बनी है जिसको कहते हैं स्विस कैनाल। नाउ गाइस ये बकायदा आर्किटेक्चरल बनाई है ताकि बिग शिप्स कैन पास थ्रू दिस एंड स्ट्रेट अवे एंटर मेडिटेरेनियन सी। रीजन फॉर दिस इज इफ दिस वुड हैव बीन क्लोज्ड, तो किसी भी इंटरनेशनल शिप को पूरा अफ्रीका के नीचे से होकर आपको मेडिटेरेनियन सी में जाना पड़ता और यूरोप में जाना पड़ता, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ यूरोप। सो जो कि बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव होता, बहुत ज़्यादा टाइम लगता उसमें। सो व्हाट इंजीनियरिंगल स्ट्रक्चर हैज़ बीन डेवलप्ड हेयर, पूरा इसको खोद दिया गया और एक कैनाल बना दी गई जिसका नाम क्या रखा गया है, स्विस कैनाल, ठीक है। सो टेक्निकली दिस एशिया एंड अफ्रीका आर सेपरेटेड विद दिस कैनाल, ठीक है। एक तरफ एशिया है, दिस इज योर अफ्रीका, दिस इज योर एशिया, यस। काफी बिजिएस्ट कैनाल है ये, हाईएस्ट कैपिटल, वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट कैपिटल कहाँ है, करेक्ट, बोलिविया, लापाज कैपिटल बोलिविया, ठीक है। बोलिविया अगेन अ साउथ अमेरिकन कंट्री गाइस, कहां पर लोकेटेड है ये, साउथ अमेरिका। सो दिस इज वर्ल्ड्स हाईएस्ट कैपिटल गाइस, दुनिया में सबसे ऊंचाई पर बसा कैपिटल है ये, एंडीज माउंटेन में, ठीक है। बिगेस्ट सिटी एरिया वाइज, विच इज दिस सिटी, बिगेस्ट सिटी एरिया वाइज, इट इज चोंगकिंग, चोंगकिंग चाइना, नो मोहिता, बिगेस्ट सिटी एरिया वाइज पूछा, एरिया वाइज टोक्यो आई गेस इज अ डेंसेस्ट सिटी, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है इसकी, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आई कुड बी, आई हैव टू चेक दिस फैक्ट। No guys, biggest city is Chongqing, China. Is it coming Tokyo over Google?
ओके आई शुड चेक दिस, आई विल कम बैक टू दिस. इफ इट इज टोक्यो एंड वाई चोंकिंग, वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन टोक्यो एंड चोंकिंग? आई विल कम बैक टू दिस, बट अकॉर्डिंग टू माई नोट्स एरिया वाइज चोंकिंग इज द बिगेस्ट सिटी. सो लेट मी चेक वॉट इज द टोटल एरिया ऑफ दिस चाइनीज सिटी. कुड हैव बीन कि दिस डेटा वुड हैव बीन चेंज्ड आफ्टर टोक्यो ये बन गई हो. ठीक है, इज इट क्लियर? सो लेट मी जस्ट चेक दिस इन एंड आई विल गेट बैक टू यू. ठीक है, मेरे नोट्स के अकॉर्डिंग चोंकिंग ही है, बट विल सी. नेक्स्ट, लार्जेस्ट सिटी पॉपुलेशन वाइज, फटाफट गाइस, लार्जेस्ट सिटी पॉपुलेशन वाइज. शंघाई, इज इट क्लियर? लार्जेस्ट सिटी पॉपुलेशन वाइज इन द वर्ल्ड इज शंघाई. सो दिस इज ऑल फॉर द डे गाइज, लेट अस टॉक अबाउट आवर डेली मोटिवेशन. नाउ टूडे वी आर गेटिंग अ स्पिरिचुअल मोटिवेशन फ्रॉम नन अदर देन द गौतम बुद्धा, द मैन हु हैज अटेन्ड सॉल्वेशन. इज इट क्लियर? सो ही सेज योर वर्स एनिमी कैनॉट हार्म यू एज मच एज योर ओन अनगार्डेड थॉट्स. इज इट क्लियर? So those who know how to control your thoughts will be a balanced person. आपको अपने thoughts पर काबू रखना बहुत आसान है. For example, I can play with your thoughts. If I say ice cream, आपका दिमाग ice cream सोचने लग जाएगा. ठीक है, आपका दिमाग ice cream के बारे में बात करेगा. If I say नूडल्स, सो आपका दिमाग नूडल्स के बारे में बात करेगा. आई यू गेटिंग दिस गेम? सो व्हाट यू नीड इज टू कंट्रोल योर माइंड. माइंड इज द फास्टेस्ट थिंग दैट वी हैव. दो मिनट में न्यूयॉर्क पहुंच जाएगा. अगर मैं न्यूयॉर्क स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी बोलू ना, दो मिनट में वहां पहुंच जाएगा. सो जिसने इसको काबू कर लिया गाइस, वो बहुत कुछ काबू कर सकता है. सो इसको काबू करने के लिए देयर इज वन ऑप्शन, स्टार्ट डूइंग मेडिटेशन. जब भी पढ़ने बैठो, 5 मिनट का बस आंखें बंद करके फोकस ऑन योर ब्रीथ. इट विल हेल्प यू टू काम योर थॉट्स. ठीक है, अच्छा, मेडिटेशन से ही कभी आपको देखना किताब भी समझ आने लगेगी. बिना अगर मेडिटेशन, वो भी किताब पढ़ना भी अपने आप में एक मेडिटेशन है, क्योंकि किताब के आगे तो हर कोई बैठा रह सकता है, बट किताब को, उस थॉट को जो किताब कह रही है, उसको अपने दिमाग के अंदर एब्जॉर्ब करना, अगर आप फुल कंसंट्रेशन के साथ पढ़ोगे तो वो जरूर एब्जॉर्ब होता है. इज इट क्लियर गाइस? सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज मोटिवेशन. सो फटाफट गाइस, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने 5 फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए. ठीक है, शेयर विद योर 5 फ्रेंड्स. नाउ गाइस, प्रोबेबली देयर इज अ न्यूज आई हैव टू शेयर विद यू ऑल. द न्यूज इज दैट देयर इज नो क्लास टुमारो. Why? Because on 27th and 28th, okay, today is 25th, tomorrow is 26th. On 27th and 28th, I will be coming at 12 p.m. with a marathon. Ek marathon karaunga main aapko, jahan par pura geography jitna ab tak humne padha hai na, sara revise kara dunga. So we are stopping here. आर एनसीईआरटी सीरीज, उसके बाद हम मैराथन में मिलेंगे. सो पूरा 2 दिन आऊंगा मैं 12 बजे विद अ मैराथन सीरीज. सो 2-2.5 घंटे की क्लास होने वाली है ये. सो प्रिपेयर्ड, अपना ब्रेकफास्ट वगैरह करके बैठना 12 बजे तक, सब कुछ वाइंड अप करके बैठना. सारा ज्योग्राफी विद ऑल इंपॉर्टेंट कंसेप्ट विल बी डन एज अ रिविजन. ठीक है, सो डू स्प्रेड दिस वर्ड. There is no class tomorrow. मैं सुबह आपसे कोई क्लास
नहीं रखूंगा। यस, 2 दिन, एक दिन पूरा सिक्स्थ को खत्म कर लेंगे, एक दिन पूरा सेवन्थ को खत्म कर लेंगे, ठीक है? सो यू विल एब्जॉर्ब कि अब तक हमने कितना पढ़ा और आपको कितना याद है, ठीक है? यस, ऑन यूट्यूब ओनली, फ्री फॉर ऑल, यूट्यूब, इज इट क्लियर? 12 बजे, सो आई विल नाउ स्ट्रेट अवे कैच यू 12 बजे। हाँ, कल शाम को मेरी 6:30 बजे ऐप पर क्लास एज यूजुअल होगी, देर इज नो रीशेड्यूलिंग इन दैट, बट ओनली माई यूट्यूब क्लास आर पोस्टपोन्ड फॉर टुमारो, बोथ द क्लासेस, बिकॉज अगर मैं आपको कल चैप्टर नेक्स्ट 9 नहीं कराऊंगा तो शाम को क्वेश्चन कैसे कराऊंगा? सो 5 बजे वाली क्लास को भी हम पोस्टपोन कर देंगे, ठीक है? पहले ये 27 और 28 वाली क्लास कर लें, फिर हम आगे से इसको कंटिन्यू करने वाले हैं। रेस्ट आई विल अपडेट यू ऑन द टेलीग्राम ग्रुप, इज इट क्लियर गाइज? इज इट क्लियर एवरीवन? सो यू हैव 1 डे फॉर योर सेल्फ, आप अपने डाउट्स लेके आइएगा, एक दिन पूरे अपने नोट्स को रिवाइज कर लीजिए, कल का दिन आपके पास है, सारे अपने नोट्स को रिवाइज कर लीजिए और आ जाइए मेरे पास, ठीक है? और फटाफट गाइस, जिसने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है, those who haven't taken the subscription yet can do take this subscription as soon as possible, ठीक है? आप आ जाओ मेरे साथ, क्योंकि जैन का करंट अफेयर मैंने शुरू कर दिया है और भी बहुत अमेजिंग कोर्सेज मैं वहां लाने वाला हूं। YouTube guys, 12 बजे ऑन YouTube, I am coming on YouTube 12 बजे with a marathon series, rest everything I will upload in my Telegram channel। किसी को मुझसे बात करनी हो, जस्ट ड्रॉप अ कमेंट इन दिस वीडियो, आई विल रिस्पॉन्ड टू द कमेंट, इट इज फॉर द व्यूअर्स हु आर नॉट वॉचिंग मी एंड ऑल दोज व्यूअर्स हु वॉच माय सेशंस आफ्टरवर्ड्स, ठीक है? जितना भी माय यूट्यूब फैमिली वॉच मी आफ्टरवर्ड्स, आई विल सी यू एट 12 PM, आई विल कैच यू एट 12 PM ऑन 27th 28th विद a GS geography session which will be covering all the important facts, all the important topics of class 6th and class 7th. One day I'll cover complete class 6th, one day I'll cover complete class 7th. So it will be revision for every one of you. Sabke liye ek revision ho jayega. Kisi ko koi doubt hai? तो गाइस फटाफट इसको लाइक कर दो एंड देन आई विल सी यू। बाकी 6:30 बजे वाली मेरी जो क्लासेस हैं प्लस कोर्स पर, वो एज इट इज चलती रहेंगी, इट विल बी एज इट इज, ठीक है? जैसे वो चल रहा है वैसे ही चलेगा। सो इज इट क्लियर गाइस? सो आई विल सी यू देयर, नो क्लास टुमारो, थैंक यू।